सदारती इंतखाबात में कामयाबी पर डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी तकरीर में नई जंगें शुरू करने के बजाय जारी जंगें खत्म करने का ऐलान कर दिया। सदारती इलेक्शन में कामयाबी के बाद फ्लोरिडा में विक्ट्री स्पीच करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि आज हमने तारीख रकम की है। अमेरिका नई बुलंदियों पर पहुंचेगा और मुल्क के तमाम मामलात अब ठीक करेंगे। उन्होंने कहा कि ऐसी कामयाबी अमरीकी अवाम में पहले कभी नहीं देखी, ऐसी सियासी जीत इस पहले कभी भी नहीं देखी गई। ट्रंप का कहना था कि अमेरिका को महफूज, मजबूत और खुशहाल बनाऊंगा, अमेरिका को दोबारा अजीम बनाएंगे, अमेरिका में सुनहरी दौर का आगाज होने वाला है। उन्होंने मजीद कहा कि बाकी की स्विंग स्टेट में जीतकर 315 इलेक्टोरल वोट हासिल करेंगे। हामियों का शुक्रिया अदा करता हूं, आपके वोट के बगैर कामयाबी मुमकिन नहीं थी। ट्रंप ने कहा कि मैं कोई नई जंग शुरू नहीं करूंगा बल्कि जंगों को खत्म करूंगा।